नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी फेज़ 1 में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। और बारिश के बाद सूरत हाल नॉर्थ टाउन फेज़ 1 की इस वक्त आप देख सकते हैं मेरे सामने। ये पूरा सुपीरियर 2 का पार्क है और ये मेन 30 फीट की गली है और ये टोटल 120 गज की कैटेगरी है। आप पीछे देख सकते हैं मेरे ये सारे मकानात बने हुए हैं, यहाँ पे रिहाइश हो चुकी है। ये अगर आप देखें तो ये 120 गज की कैटेगरी है और यहाँ पे मेरे पास 120 गज का इस वक्त प्लॉट अवेलेबल है। पार्क है, यही सामने स्ट्रीट है और आप देख सकते हैं रोशन टावर के बिल्कुल बैक साइड पर है और नियर बाय रोड है, वॉकिंग डिस्टेंस है 200 फीट मेन रोड से। अगर कोई भाई इंटरेस्टेड हो तो मेरे दिए हुए नंबर पर रब्ता करें।